वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। फ्रेंड्स, आप सब कैसे, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। तो ये ब्रेटा पिस्टल आप देख सकते हैं, बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन में जो है बनाया गया है। ये आप देख लें, इसमें आप 9mm भी बना सकते हैं, लेकिन हमने जो है इसको जो ऑर्डर पे जो है 30 बोर में तैयार किया है। ये आप देख लें, इसकी फिनिशिंग सबसे पहले आपको क्लोज़अप में दिखा देता हूँ ताकि आपको जो है आइडिया हो जाए इसका। ये आप देख लें, और इसके लिए इसका दूसरा साइड भी आपको दिखा देता हूँ। तो इंशाल्लाह आपको जो है बाज़ार से बराबर जो आपको मिल जाएगा। किसी साथ जो है लाइसेंस वगैरह हो तो हमारे साथ जो है रब्ता कर सकते हैं, हमारे शॉप का विज़िट भी कर सकते हैं। और इसके अलावा जो है आप हमारे जितने भी नंबर है, तकरीबन 4-5 नंबर हैं हमारे, तो जो टेक्निकल अपन पेज के से जो है जो कमेंट में शाया होते हैं वीडियो के नीचे या जो डिस्क्रिप्शन में लेके जाते हैं, तो उस पर सिर्फ रब्ता किया करें। बाकी नंबरों पे बिल्कुल रब्ता ना करें, वरना आपको जो है छूने लग सकता है। तो हम मुख्तसर सी वीडियो बनाते हैं ताकि आपको आइडिया भी हो जाए और दूसरों से जो है इसका सिर्फ एंजॉयमेंट के लिए हम वीडियो बनाते हैं। तो हमारे साथ जो है विज़िट वगैरह, अगर किसी पास लाइसेंस सेफ्टी वगैरह के लिए जो है पिस्टल वगैरह चाहिए, तो हमारे साथ जो है बाज़ार से 12,000 आपको इंशाल्लाह अच्छी क्वालिटी की जो है पिस्टल चाहिए, इंशाल्लाह मिलेगी आपको। तो चलिए, आपका कीमती टाइम जो है ज़्यादा ज़ाया नहीं करते हैं, चलते हैं टेस्ट फायर की तरफ। अस्सलाम वालेकुम शाज़ेब भाई, ये आप वाला का ब्रीटा पिस्टल है FS92 30 बोर में, जो आपने कोरिया से आपने ऑर्डर किया था। ये आप वाला का पिस्टल है, इसके ऊपर टेस्ट फायर करते हैं, चेक कर लें इंशाल्लाह। एक मैगजीन से हमने फायर कर दिया, आप करते हैं दूसरे मैगजीन से फायर इंशाल्लाह। शाज़ेब भाई, दोनों मैगजीन से हमने फायर कर दिया। ये था डायमंड एंड टेक्निकल वेपन वालों के तैयार करदा ब्रीटा FS92 30 बोर में। तो फ्रेंड, आपने देखी इसकी टेस्टिंग, तो अगली वीडियो का हमारा इंतज़ार कीजिए। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।